क्या आप सूखी खांसी से परेशान हैं? तो ये है एम्ब्रोडिल एस सिरप। इसमें है एम्ब्रोक्सोल जो गाढ़े कफ को पतला करके बाहर निकालने में मदद करता है, और सैल्बुटामॉल जो सांस की नलियों को खोलकर आसानी से सांस लेने में मदद करता है। एडल्ट में इसका डोज 10 ml दिन में 2 बार। इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हैं, जैसे सिर दर्द, चक्कर आना, हार्ट बीट का तेज हो जाना, जी नहीं चलना इत्यादि। तो दोस्तों, एम्ब्रोडिल एस सिरप खांसी, बलगम और सांस की दिक्कतों में बहुत उपयोगी है, लेकिन हमेशा डॉक्टर की सलाह से ही लें।